Hello friends, so hope all of you are doing well. We also hope that you have watched our previous three videos on the novels Pride and Prejudice, Wuthering Heights and Great Expectations. In case if you have not watched those videos, the link of those videos are given in the description. Please go ahead and watch those videos as well. So let's start with today's session. So today we are going to discuss about a very interesting and short novel written by Joseph Conrad, that is Heart of Darkness. So let's start a little bit with about the author. The real name of Joseph Conrad was Joseph Tandor Conrad Nalis Kezionski. He was born in Ukraine. Okay, it is there that he spent the first 13 years of his life. His father was an exiled Polish patriot. Fine, why we are discussing about the author here? Because basically understanding about the author's life is greatly relatable to this novel. Because most of the events that are been depicted in this novel are being inspired by his own experiences. So it is very important to understand that what was the setup before the novel, okay? Conrad got his education at Krakow with an avowed intention of joining the university. But he made up his mind to lead a life on the sea. Accordingly, in 1874, he joined the French mercantile marine. Okay, in 1878, Conrad joined the British Merchant Service. He had got his Master's Marine Certificate before the end of the year 1885. So let us also try to understand what led to his retirement. So basically, Conrad was leading an active sea life for 20 years, overtaken by illness, and had to leave this life in 1894 when he got retirement. However, he had gained a lot of experience of sea life by then, which proved a great asset in him in writing his novels, which has earned him great literary fame. Fine. So we came to know that obviously because of illness, he has to leave his sea life, his active sea life. And when we go through this novel today, you will understand that how a character in this novel is so much relatable to the author of this novel. So before we start about the discussing the premise of the novel, let us understand three points regarding the novel. The first being obviously that it is a short novel. The third is that a novel showcases colonialism. Okay, I don't need to explain you guys that what is colonialism. Fine. The third is the setting of the entire novel. The setting of the entire novel has been done in Congo, a dark region located in the interior of Africa. Okay. So the novel opens with the introduction of the first character, that is Charles Marlowe. Okay, so Charles Marlowe is traveling in Nelly, that is a ship, and it is stationed in Thames River of London, where Marlowe says how a British ivory trading company appoints him the captain of a river steamboat. As a child, Marlowe was fascinated by world maps and the seas. He always wanted to explore the dark continent of Africa. So with the help of his aunt, he was appointed a river steamboat captain in a Belgium ivory trading company. The company deals with the ivory in the Congo region of Africa, and Marlowe starts the journey, and he was supposed to report on the company stations on his way to Congo. So yahan pe hum log ko ek chota sa brief or discreet introduction dekhne ko mil raha hai about the character Charles Marlowe. Basically, Charles Marlowe kaun hai? Charles Marlowe has been appointed as a captain in a steam river steamboat with the help of his aunt. So just this company ne unko appoint kiya hai, the Belgium ivory trading company basically deals with the ivories, okay, with the ivories that is found in the Congo region of Africa. Now Congo region jo hai guys wo kafi ek unexplored region of Africa hai, aur Marlowe yahan pe hum log ko dekhne ko mil raha hai ki Marlowe starts the journey and is supposed to report to the company stations on his way to Congo. When Marlowe reaches the final station of his journey, he notices a railway track and how the native inhabitants of Africa were forced to work and they were matted with inhuman treatment. So, yahan pe hum log ko thoda British imperialism ke bare mein samajhna hoga. It is Marlowe's views that imperialism is not simply concerned with plunder, with brute force. It aims at colonizing the conquered areas, which means advancing the arms of civilization. Thus, imperialism has a specific positive mission. Hence, it is different from Romans' mere conquest desire and thus has a motive higher than theirs. Fine. So, basically, imperialism, jo tha, British imperialism, jo tha, wo kya tha, guys?
कि वहाँ पे वो लोग अपना कॉलोनीज एस्टैब्लिश करते थे, और वहाँ पे जो सिविलाइजेशन था, सिविलाइजेशन को भी थोड़ा स्पेयर हेड करने की कोशिश करते थे, थोड़ा आगे ले जाने की कोशिश करते थे. बट इन द मीन टाइम वी शुड ऑल्सो नॉट फॉरगेट जो उन लोगों ने जो अत्याचार किया, या जो डोमिनेंस था ब्रिटिशर्स का इन द कॉलोनियल पार्ट्स ऑफ द वर्ल्ड दैट वॉज मैटेड विद इनह्यूमन ट्रीटमेंट ऑफ द नेटिव्स. सो मार्लो मीट्स द चीफ अकाउंटेंट एंड स्पेंड्स अ फ्यू डेज इन द प्राइमरी स्टेशन. The behavior of the accountant is quite disrespectful towards the natives. He tells Marlowe about Mr. Kurtz, who is in charge of a very important trading post and is widely respected first-class agent who sends in as much ivory as all the others put together. So, यहाँ पे हम लोग को एक दूसरे कैरेक्टर, एक दूसरा प्राइमरी कैरेक्टर ऑफ द नॉवल के बारे में बताया जा रहा है, मिस्टर कर्ट्स, हु इज वेरी इंपॉर्टेंट फ्रॉम द नॉवल परस्पेक्टिव, बिकॉज द एंटायर जो नॉवल है वो उन्हीं के अराउंड सर्कल करता है. सो मिस्टर कर्ट्स जो है कि वो बहुत ही ज़्यादा एफिशिएंट होते हैं, वो अकेले इतना काम कर लेते थे, जो सारे जो स्टेशंस थे मिलके जितना आइवरी भेजते थे वो खुद ही अपने स्टेशन से भेज दिया करते थे. तो इससे हम लोग को उनके एफिशिएंसी के बारे में पता चलता है. तो आगे बढ़ते हैं गाइज. तो मार्लो स्टार्ट्स हिज जर्नी टू द इंटीरियर एंड सेंट्रल रीजन ऑफ कॉन्गो फ्रॉम द प्राइमरी कंपनी स्टेशन. From the novel point of view, if you try to see, the natives are considered as savages. Okay, तो जो नेटिव अफ्रीकन्स थे उनको एज अ सैवेज या जंगली इंसानों की तरह रिप्रेजेंट करा है यहाँ पे, जो कि इन ए वे इट इज़ क्वाइट रॉन्ग. मार्लो रीचेस द सेंट्रल कंपनी स्टेशन एंड मीट्स द जनरल मैनेजर हु इज़ क्वाइट सेल्फिश एंड ट्रिकी पर्सन. तो अभी वो वापस अपने जर्नी कंटिन्यू करते हैं और वो सेंट्रल कंपनी स्टेशन पहुँच जाते हैं, जहाँ पे उनका मुलाकात किससे होता है, जनरल मैनेजर से. फाइन, तो यहाँ पे मार्लो को मिस्टर कर्ट्स के बारे में सुनने को मिलता रहता है ऑन इज वे टू द सेंट्रल स्टेशन. मार्लो कीप्स ऑन हियरिंग अबाउट द एफिशिएंसी ऑफ मिस्टर कर्ट्स. इन द मेन टाइम क्या होता है कि मिस्टर कर्ट्स जो होते हैं वो बहुत ज़्यादा उनका तबीयत खराब हो जाता है. मिस्टर कर्ट्स फॉल्स वेरी सिक. आफ्टर मिस्टर कर्ट्स फॉल्स सिक, मार्लो एंड हिज क्रू वर सपोज टू गो टू द स्टेशन ऑफ मिस्टर कर्ट्स, बट ड्यू टू सम टेक्निकल प्रॉब्लम द विजिट इज डिलेड. इन द मेन टाइम मार्लो मीट्स द ब्रिक मेकर, जहाँ से उन लोग को पता चलता है कि लाइक मिस्टर कर्ट्स के बारे में और ज़्यादा पता चलता है कि हाउ ही वॉज एन एक्सेप्शनल वर्कर. फाइन, मार्लो बिकम्स क्यूरियस अबाउट मिस्टर कर्ट्स एंड आइडलाइजेस हिम. तो जनरल मैनेजर एंड ब्रिक मेकर गॉसिप्स अबाउट देयर इनसिक्योरिटीज रिगार्डिंग मिस्टर कर्ट्स, और मार्लो ओवरहियर्स द कन्वर्सेशंस एंड गेट्स ए हिंट ऑफ जेलसी. जैसे कि मैंने बताया था कि जो बाकी सारे लोग हैं, बाकी सारे कैरेक्टर्स हैं, जैसे कि यहाँ पे हम लोग को ये भी देखने को मिलता है कि द अंकल ऑफ जनरल मैनेजर अराइव्स विद हिज एक्सपेडिशन ग्रुप. तो द अंकल, द जनरल मैनेजर टॉक्स एंड द ब्रिक मेकर टॉक्स अबाउट देयर इनसिक्योरिटीज एंड हाउ दे एक्सपेक्ट दैट मिस्टर कर्ट्स का अगर देहांत हो जाए, या मतलब इफ ही डाइज, देन हाउ इट विल बी गुड फॉर देम फॉर देयर फ्यूचर प्रोस्पेक्ट्स. सो इवेंचुअली द शिप ऑफ मार्लो गेट्स रिपेयर्ड एंड दे स्टार्ट देयर जर्नी टू विजिट मिस्टर कर्ट्स एंड टेक्स रेस्ट 8 miles अवे फ्रॉम द डेस्टिनेशन. इन द मॉर्निंग दे सॉ देयर शिप इज कवर्ड इन फॉग एंड नथिंग इज विजिबल. व्हेन द फॉग गेट्स क्लियर, ए ग्रुप ऑफ नेटिव्स अटैक द क्रू विद बोज एंड एरोज स्पीयर्स फ्रॉम अ सेफ लोकेशन. द हेल्म्समैन, द हेल्म्समैन कौन होता है, द ड्राइवर, डाइज इन द अटैक. फाइन, मार्लो ब्लोज द विसल ऑफ द शिप विच स्केयर्स अवे द नेटिव अफ्रीकन्स. द यूरोपियंस कंपनी एजेंट्स ऑल्सो फायर्स द नेटिव्स विद देयर राइफल्स. यहाँ पे हम लोग क्या देखने को मिल रहा है कि ऐसे जैसे कि मतलब मार्लो और उनका क्रू जा रहा है मिस्टर कर्ट्स की तरफ, 8 miles मतलब 8 miles पहुँचने से पहले वो थोड़ा रेस्ट लेते हैं, और वहाँ अगली मॉर्निंग क्या होता है, नेटिव अफ्रीकन्स जो है वो अटैक कर देते हैं उनकी शिप पे. फाइन, दे अटैक देम विद देयर ट्रेडिशनल बोज एंड एरोज एंड स्पीयर्स, और दैट हैज़ बीन रिटेलिएटेड बाय द यूरोपियन कंपनी एजेंट्स विद देयर राइफल्स. बट इस अटैक में क्या होता है, जो हेल्समैन होता है, जो ड्राइवर ऑफ द शिप, वो ही डाइज. मार्लो एक्चुअली इज द सेवियर ऑफ द ओकेशन. हाउ, बाय ही ब्लोज द विसल ऑफ द शिप विच स्केयर्स अवे द नेटिव अफ्रीकन्स. फाइन, मार्लो डेस्परेटली वॉन्ट्स टू मिस्टर कर्ट्स एंड ऑन रीचिंग द स्टेशन ही मीट्स ए रशियन मैन हु इन्फॉर्म्स दैट मिस्टर कर्ट्स इज स्टिल अलाइव बट वेरी सिक. Marlo gets to know that Mr. Kurtz holds a high position among the natives and is very strict. The Russian man also admires Mr. Kurtz for his sense of justice and knowledge. तो Marlo जब पहुँचते हैं, okay, तो पहुँचने के बाद, स्टेशन में पहुँचने के बाद उनका मुलाकात एक रशियन आदमी से होता है, जो बताते हैं कि मतलब मिस्टर कर्ट्स जो है उनका तबीयत बहुत खराब है, बट अभी तक वो जिंदा हैं. और उस रशियन आदमी से उनको ये भी पता चलता है कि कैसे मतलब नेटिव्स, Among the natives, Mr. Kurtz is very popular and they
कंसिडर हिम एज अ गॉडली फिगर, फाइन, एक भगवान की तरह ट्रीट करते हैं मिस्टर कर्ड्स को. मिस्टर कर्ड्स वॉज अ काइंड ऑफ गॉड अमंग द नेटिव्स. कर्ड्स वॉज नोन फॉर हिज ब्रूटल एक्सपीडिशंस, फाइन. तो यहाँ पे हम लोग को मिस्टर कर्ड्स के बारे में बहुत कुछ जानने को मिल रहा है. एज फॉर इंस्टेंस दैट इज अ एक्सेप्शनल वर्कर, वो बहुत ज़्यादा एफिशिएंट है, वो अकेले अपने स्टेशन से इतने सारे आइवरी डिलीवर कर देते थे कंपनी को जितने सारे स्टेशन मिल के भी नहीं कर पाते थे. तो मिस्टर कर्ड्स जो थे वो ही वॉज वेरी पॉपुलर अमंग द नेटिव्स. ही वॉज एक्चुअली ट्रीटेड एज अ गॉड, गॉड लाइक फिगर. एंड ही वॉज बेसिकली पॉपुलर फॉर हिज ब्रूटल एक्सपीडिशंस. बहुत ही ज़्यादा मतलब यू नो ब्रूट फोर्स के साथ वो मतलब आइवरीज खोजा करते थे अमंग द नेटिव प्लेस. सो जनरल मैनेजर एंड द अदर एजेंट्स वॉन्टेड टू टेक मिस्टर कर्ड्स अवे फ्रॉम द स्टेशन, बट द नेटिव्स वेर अगेंस्ट इट. सो इसी बात से हम लोग को पता चलता है कि जब उनका तबीयत खराब हो जाता है तो जनरल मैनेजर और अदर एजेंट्स क्या करते हैं, मिस्टर कर्ड्स को ले जाने की कोशिश करते हैं स्टेशन से बैक टू लंडन. लेकिन जो नेटिव्स थे वो दे वेर लाइक अगेंस्ट द फैक्ट कि मिस्टर कर्ड्स को वहाँ से ले जाया जा रहा था. तो मिस्टर कर्ड्स इन ए वे डिड नॉट वॉन्ट टू लीव द स्टेशन हिमसेल्फ, ही कंसिडर एज ए इंटीग्रल पार्ट ऑफ द प्लेस. तो मिस्टर कर्ड्स खुद भी वहाँ से नहीं जाना चाहते थे बिकॉज ही ऑलवेज बिलीव्ड, और ऐसे कंडीशन में भी वो ऐसा सोचते थे कि वो वहीं पे बिलोंग करते हैं. ही डिड नॉट वॉन्ट टू लीव द प्लेस. सो मार्लो फाइनली गेट्स एन अपॉर्चुनिटी टू मीट मिस्टर कर्ड्स. हाउएवर मिस्टर कर्ड्स वॉज ऑन हिज डेड बेड. ही वॉज मेरली अ सैक ऑफ बोन्स एंड ऑलमोस्ट लाइक ए घोस्ट. द इन्फ्यूरिएटेड नेटिव्स गेट्स वायलेंट एंड डोंट वॉन्ट द यूरोपियंस टू टेक कर्ड्स. However, Kurt pacifies the natives. यहाँ पे क्या हो रहा है कि मार्लो को फाइनली चांस मिल जाता है मिस्टर कर्ट से मिलने का, लेकिन उनका तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब है. और जब जब द एजेंट्स ऑफ द कंपनी ट्राई टू टेक हिम बैक तो नेटिव्स बहुत ज़्यादा वायलेंट हो जाते हैं. लेकिन कर्ट्स उन्हीं के लैंग्वेज में उनको समझाते हैं कि इट्स ओके, इट्स ऑल राइट, इट्स देर इज़ नो नीड फॉर वायलेंस, फाइन. कर्ट्स इज टेकन टू द शिप. मार्लो ऑल्सो नोटिसेस एन नेटिव अफ्रीकन वुमन स्टेयरिंग हु अपीयर्स टू बी कर्ट्स मिस्ट्रेस. The Russian man confirms the speculation of Marlowe that she was a kind of inspiration to him. He also tells Marlowe that their ship was attacked by the natives on Kurt's order, so that they drop the idea to get Kurt's. The Russian man then escapes. सो यहाँ पे जो रशियन आदमी है जिससे मार्लो पहले भी मिल चुके हैं, वो बताते हैं कि जो औरत है अमंग द नेटिव अफ्रीकन्स हु आर लाइक गेटिंग सो वायलेंट अबाउट कर्ट्स बींग टेकन अवे, वो एक्चुअली कौन थी. शी वॉज द मिस्ट्रेस ऑफ कर्ड्स. और वो लोग नहीं चाहते थे कि कर्ड्स को वहाँ से ले जाया जाए. और वो रशियन आदमी ये भी बोलता है कि जो उन पर अटैक हुआ था आने से पहले वो एक्चुअली कर्ड्स के ऑर्डर से ही हुआ था. कर्ड्स नहीं चाहते थे कि मतलब वो कंपनी के लोग आए और उसे लेके जाए वहाँ से, बिकॉज ही बिलीव्ड हिमसेल्फ दैट ही बिलोंग्स देयर, फाइन. उसके बाद जो है कि वो रशियन आदमी वहाँ से भाग जाता है. तो ड्यूरिंग मिड नाइट मार्लो फाइंड्स मिस्टर कर्ड्स टू बी एबसेंट फ्रॉम हिज बेड. Marlo looks for Mr. Kurtz, who was trying to crawl his way back to forest. Marlo convinces Mr. Kurtz to return, even when Mr. Kurtz was begging him to let him go. So, यहाँ पे हम लोग को देखने को मिल जाता है कि ship में आने के बाद भी Mr. Kurtz वापस जाने की कोशिश करते हैं forest में, लेकिन Marlo उनको समझाते हैं कि उनका तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब है and he needs immediate medical attention for him to live. ठीक है. The next day when the European starts their journey, the natives along with the mistress gather around. The agents were about to shoot, but Marlo blows the whistle of the ship. The Africans leave except Kurt's mistress. तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि अगले दिन जब वो अपना जर्नी स्टार्ट करने वाले होते हैं कर्ट्स के साथ, तो जो नेटिव्स है वो फिर से वापस आ जाते हैं और वहाँ पे खड़े होके देख रहे होते हैं. तो एजेंट्स उन पे गोलियाँ चलाने वाले होते हैं, लेकिन मार्लो क्या करते हैं, इन द मेन टाइम ही ब्लोस द विसल ऑफ द शिप और सारे अफ्रीकन्स वो जगह छोड़ के चले जाते हैं एक्सेप्ट द मिस्ट्रेस ऑफ कर्ट्स. ऑन द रिटर्न जर्नी कर्ट्स गेट्स मोर सिक एंड मार्लो मीट्स कर्ट्स वेर ही गिव्स मार्लो सर्टेन डॉक्यूमेंट्स. द इंटरनेशनल सोसाइटी फॉर सपरेशन ऑफ सैवेज कस्टम्स हैड कमीशन कर्ट्स टू राइट अ रिपोर्ट ऑन सिविलाइजिंग द अफ्रीकन्स. This report ended with a message added by Kurds, exterminate all the brutes. उसका मतलब है कि सारे savage Africans को खत्म कर देना है. A photograph of Kurds European fiancé was also there in the documents. Kurds asked Marlo to take responsibility of the documents and keep them away from the manager. The last words of Mr. Kurds before he died was the horror, which confuses Marlo. तो यहाँ पे हम लोग को देखने को मिल रहा है कि फाइनली जब मार्लो एंड मिस्टर कर्ट्स आर हैविंग ए डिस्कशन, हैविंग ए वर्ड विद इच अदर, और जहाँ पे मिस्टर मार्लो आइडलाइज्ड
इवेंचुअली आइडलाइज मिस्टर कर्ड्स, वहाँ पे मिस्टर कर्ड्स उनको कुछ डॉक्यूमेंट्स देते हैं, ठीक है। तो डॉक्यूमेंट्स में सबसे जो प्राइमरी डॉक्यूमेंट होता है वो इंटरनेशनल सोसाइटी फॉर सेपरेशन ऑफ सैवेज कस्टम्स ने क्या किया है, यहाँ पे मिस्टर कर्ड्स को एक कमीशन रिपोर्ट लिखने को बोला था अबाउट द नेटिव अफ्रीकन्स, और वो बहुत ही बेहतरीन तरीके से लिखते हैं। तो वही डॉक्यूमेंट वो मिस्टर मार्लो को दे देते हैं और बोलते हैं कि मैनेजर के नज़र से बचा के उसको ले जाने के लिए, फाइन। और फाइनली मरने से पहले वो ये भी बोलते हैं द हॉरर द हॉरर, ठीक है, जिसको सुन के मार्लो काफ़ी ज़्यादा कन्फ्यूज हो जाते हैं। ऑन हिज वे बैक मार्लो गेट्स वेरी सिक। रिटर्न जर्नी में क्या होता है कि मार्लो का तबीयत खुद भी बहुत ज़्यादा खराब हो जाता है। मार्लो आफ्टर रीचिंग लंडन स्टार्टेड टू डिस्पाइस द यूरोपियन सिविलाइजेशन। मार्लो के अंदर एक मतलब एक रिग्रेट होता है और एक अफसोस होता है ये देखने के बाद कि नेटिव अफ्रीकन्स के पास ऊपर कितने ज़्यादा जुल्म ढाए जा रहे हैं। तो उनको ज़्यादा बहुत बुरा भी लगता है, और यूरोपियन सिविलाइजेशन का जो इंपेरियलिज्म और कॉलोनियलिज्म का जो एक ट्रेंड था उस टाइम पे, ही स्टार्टेड टू डिस्पाइस इट, फाइन। ही विजिट्स मिस्टर कर्ट्स यूरोपियन फियांसी एंड शी वॉज ड्रेस्ड इन ब्लैक। तो बहुत टाइम गुजर चुका था लेकिन फिर भी वो एक ब्लैक ड्रेस में थी, एंड शी टॉक्स अबाउट द वर्चूज एंड द मॉरल कॉम्पस ऑफ मिस्टर कर्ट्स एंड रिग्रेट्स नॉट बींग नियर मिस्टर कर्ट्स इन हिज लास्ट मिनट। तो यहाँ पे हम लोग को जो मिस्टर कर्ट्स के जो फियांसी है, यूरोपियन फियांसी है, उनके बारे में थोड़ा बहुत देखने को मिल रहा है। काफ़ी शॉर्ट है इन दिस नोवेल अबाउट हर। यहाँ पे देखने को मिल रहा है कि शी आइडलाइजेस मिस्टर कर्ट्स और सोचती है कि मतलब बहुत ही ज़्यादा अच्छे इंसान है मिस्टर कर्ट्स, और उनका मॉरल कॉम्पस इज इन द राइट प्लेस, फाइन। और ये भी उनको अफसोस होता है कि उनके लास्ट मिनट में वो उनके साथ नहीं थी। शी आस्क्स मार्लो वट वॉज कर्ट्स लास्ट वर्ड्स। मार्लो लाइज टू हर बाई सेंग दैट इट वॉज हर नेम दैट वॉज अटर्ड बाई कर्ट्स बिफोर ही डाइड। तो यहाँ पे जो फियांसी थी, यूरोपियन फियांसी थी मिस्टर कर्ट्स की, वो पूछती हैं कि मिस्टर कर्ट्स के आखिरी शब्द क्या थे, और यहाँ पे हम लोग को क्या देखने को मिल रहा है कि मिस्टर मार्लो झूठ बोल देते हैं, सो दैट मतलब उनका जो मतलब व्यू पॉइंट है और जो नोशन उन्होंने बना रखा है मिस्टर कर्ट्स के बारे में वो चेंज ना हो। एंड ही से दैट कि द लास्ट वर्ड्स वॉज हर नेम इट्सेल्फ। और इसी के साथ ये नॉवल ख़त्म हो जाता है। सो दिस इज़ द वीडियो गाइज, होप यू हैव अंडरस्टूड द बेसिक प्लॉट एंड प्रेमिस ऑफ द एंटायर नॉवल बाई जोसेफ कॉनराड। इसका सिग्निफिकेंस अगर हम लोग समझने की कोशिश करें, द फिजिकल एंड मॉरल डार्कनेस, द इंटीरियर ऑफ अफ्रीका दैट इज द कॉन्गो रीजन वॉज अ डार्क मिस्टीरियस एंड अनएक्सप्लोर्ड रीजन ऑफ अफ्रीका। सो यहाँ पे हार्ट ऑफ डार्कनेस का सिग्निफिकेंस वही है। सो वी होप दैट यू हैव गिवन यू सम क्लैरिटी रिगार्डिंग द एंटायर नॉवल। सो इफ यू हैव एनी अदर डाउट्स देन डू फील फ्री टू कमेंट इन द कमेंट सेक्शन, एंड डू लेट अस नो which topic you want us to cover next, and also do let us know about how's your preparation going on for the upcoming exams. And as usual, God bless you and thank you all.